So many people are serving in your same department which you are heading or leading in different parts of the world, but hardly 0.0001% are in Vrindavan. And this place where you are, by the way, the creator of this universe, Brahma, is hankering to be a blade of grass at the border of Vrindavan, or at some footpath in Vrindavan. Brahma wants this, and you are living right on the lap of this exalted place on the planet. So this is your good fortune. ये बहुत बड़ी भाग्य की बात है कि वृंदावन में आपको अपने प्रोफेशन के अनुरूप काम करने का सौभाग्य मिला है। ये आपके एक जन्म का पुण्य नहीं हो सकता। सो नाउ आई एम जस्ट कमिंग टू द सेम पॉइंट। वी हैव लाइक आई हैव ए ड्रेस एंड आई एम ए पर्सन। ये मेरे कपड़े अलग हैं और मैं व्यक्ति अलग हूं। सो दिस इज द वन सिंपल ट्रूथ। हम किसी को ये थोड़ी कहते हैं कि ये ब्लैक शर्ट वाला, व्हाइट शर्ट वाला, ग्रीन शर्ट वाला, नो। अल्टीमेटली शर्ट इज आउटसाइड बट इनसाइड यू आर ए पर्सन। सिमिलरली द बॉडी व्हिच वी हैव मे बी ए मेल बॉडी और फीमेल बॉडी, ए प्रोफेसर बॉडी और स्टूडेंट्स बॉडी, but within the body, the living force, there is soul. So we are a combination of soul and body, the spirit and matter. Very common sense, you ask from any simple child, what is this? This is I. What is this? This is head. But he never says, I am this, I am not head, I am not eye, I am not face, it is my face, it is my eye, but who am I? So this is the first question, who am I? Vedant says, Athato Brahma Jityasa. In this rare form of life as a human being, you should inquire, who am I? Make one. This designation that I am a human body, I am born in India, I am born in America, I am born in Europe, or I am belonging to this religion or this faith, this all are designation of body. But we are not body. We are soul, and we are gifted with this body according to our own actions, our karma. It is not your choice to get this body. It is not your choice. You go in a mall, you can purchase a thing according to your choice, but you will not get the body according to your choice. By the way, if somebody would have asked you where you want to be born, what is your answer? And everybody will have a different, completely different desire, but it is not according to our desire. We are being put into this special body for which we have done some pious activities or some impious activities, we don't know. तो जिस अब जो हमारे को जन्म मिला है जहाँ हमारे साथ along with this body which we are in right now, there is a chip already put in this body which will translate throughout what happiness we get, what education we get,
what suffering we get, what disease we get, when we get, everything is inbuilt. Kabhi socha hai ye? Iske liye technical word hai prarabdh. Prarabdh. So we are trying to solve the problem of body in this world. But since we are not body, we are soul. So with all, say, with all type of endeavors, exercise, methodology, for solution of material problems, we are always unsatisfied. Because we are, say, I'm simply asking you one question. Everybody wants to be happy in this world, right? Sabhi sukhi hona chahte hain. Now my question is this. Aap kab sukhi hona chahte hain? When you want to be happy? Kaun se din pe? Sunday ko ya Monday ko? Always. Usually student wants Sunday. But chutti hai to happy. So our happiness, everybody wants happiness rose chahiye. हर रोज चाहिए. कब चाहिए? सुबह चाहिए, शाम को चाहिए, सब समय चाहिए, सब दिन चाहिए, एवरी डे एवरी टाइम. किससे चाहिए सुख? पेरेंट्स से चाहिए, फ्रेंड्स से चाहिए, रिलेटिव से चाहिए, फिर किससे चाहिए? सबसे चाहिए. वी नीड हैप्पीनेस फ्रॉम wherever we are around us, we need happiness all times, all places. अब ये कौन है जो सब जगह है, सब समय है, सब में है? कौन है बताइए? Your desire for happiness is so lofty and high that you want to be happy for all, forever, always, in all places, under all circumstances, you want to be happy. Who is one? That is at all places, in all circumstances, in all places. Kaun hai aisa? Your relative, your parents, your friends, your money, is it everywhere? Then who is that one? Only God. Only God. So really you want happiness, that can only be had by having relation with God. जो आपको सुख चाहिए, जो आपका सुख का रिक्वायरमेंट है, वो रिक्वायरमेंट मटीरियल कोई कंडीशन कंप्लीट नहीं कर सकता. यू बिलीव दिस आर नॉट? हमने बहुत प्रयास किया है खुश होने का, दुनिया सारी करती आ रही है, लेकिन कोई ये नहीं कहता है कि मैं खुश हो गया, आई एम हैप्पी. सम प्रॉब्लम इज ऑलवेज देयर. और सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? जनरली सबसे प्रॉब्लम शास्त्र. अभी शास्त्र, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ शास्त्र बाय द वे? शास्त्र का मतलब क्या है? शास्त्र, शस्त्र, शासन, दे ऑल आर कमिंग फ्रॉम वन रूट व्हिच मीन्स डिसिप्लिन. Why we need weapon? शस्त्र काय के लिए? Law and order के लिए. शासन, administration काय के लिए? Keep the things. Why we need the administration? To keep things in a in balance, discipline. So shastra is also to discipline us what to do and what not to do. And these criteria of good and bad are not constant.
They are not constant. Like the rule in our country is to drive on the one side and you go to the next country, they are driving on just opposite side. So rules and regulation are good and bad of this world are not constant. ये अच्छा है ये बुरा है जो मेरे लिए अच्छा है वो आपके लिए बुरा हो सकता है जो मेरे लिए बुरा है वो आपके लिए अच्छा हो सकता है सो इट्स नॉट एब्सोल्यूट सो ये एब्सोल्यूट नहीं है तो एब्सोल्यूट प्लेटफॉर्म क्या है जहां सब कुछ अच्छा है वहां कुछ बुरा नहीं है सो व्हाट आई वाज मैं कौन सी पॉइंट आपसे शेयर करना चाह रहा था दिस इज हमारी सबसे बड़ी समस्या दुनिया में जिसका कोई सॉल्यूशन नहीं है वो क्या है क्या समस्या हमारी सबसे बड़ी है जिसका कोई सॉल्यूशन नहीं है हाँ जी डेथ मृत्यु और एज श्योर एज डेथ मरना सबको पड़ता है और सिकंदर दी ग्रेट सिकंदर वो अपने लास्ट टाइम में उसने तीन बातें कही थी उसने कहा था कि मेरी अर्थी को मेरी डेड बॉडी को सबसे बड़े वैद्य और डॉक्टर उठा के जाए शमशान में फिर उसने कहा था कि जो मैंने धन दौलत दुनिया में कमाई है वो जब मेरे को ले जाओ शमशान चारों ओर फेंकते जाना और तीसरा उसने कहा था जब मुझे कब्र में डालो मेरे हाथ बाहर रखना तो उसके क्लोज जो एसोसिएट थे जर्नल्स उन्होंने पूछा ऐसे क्यों कह रहे हैं आपके सर तो उन्होंने कहा मैं दुनिया को बताना चाहता हूं कि सिकंदर जैसे वर्ल्ड कॉन्करर को भी विश्व विजेता को भी कोई दुनिया का डॉक्टर बचा नहीं सका डॉक्टर मेरे को कंधा दे के ले जाएंगे ये दुनिया को मैसेज मिलेगा कि दुनिया का ताकतवर आदमी भी किसी अवैध डॉक्टर से बच नहीं पाए बोला ये धन सारा जो आपने कमाया है खजाने में हीरा मोती है इसको रास्ते में फेंकते क्यों जाए बोला ये मैसेज दुनिया को देना कि कुछ साथ नहीं ले गया ये यहीं पड़ा है ये उसके बचाने के काम नहीं आया और अंतिम कब्र में डालते समय हाथ बाहर क्यों रखना बोला खाली हाथ यहां से गया सो सॉल्यूशन फॉर डेथ इज नॉट देयर पर किसकी डेथ होती है हमारे स्वतंत्रता सेनानी भारत की आजादी वाले जब उसको ब्रिटिश फांसी पे चढ़ाती थी ना तो वो कहते थे किसको फांसी दे रहे हो इस शरीर को फांसी दे रहे हो अरे हम आत्मा है तुम्हारे से मरने वाले नहीं है फिर वापस जन्म लेके आएंगे जब तक तुम्हारे को इस देश से नहीं निकालेंगे हम तुम्हारे से मर नहीं सकते अब ये बहादुरी कहां से आई ये वीरता कहां से आई ये जो हो तुम मुझे मार नहीं सकते हो ये कहां से आया ये जो इनकी वीरता नौजवान 18-20 साल के लड़के भी नहीं थे जो स्वतंत्रता सेनाई थे और फांसी पे चढ़ाने के समय खंसते हुए जा रहे थे अरे किसको मार रहे हो आत्मा तो मरता नहीं कहां से पता लगा इस बात का अब तो आजाद हिंदुस्तान में जन्म लिया है लेकिन इसको आजाद करने में कितने लोगों ने कुर्बानी दी तो उनके पीछे जो एक ये जो एक सिद्धांत था कि हम मर नहीं सकते किस ये कहां से आया ये सिद्धांत भगवद गीता का है सोल कैन नॉट बी कट इन टू पीसेस नैनम छंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न क्लेजन तो आपो न शोषति मारुता न अस्त्र शस्त्र से मारा जा सकता है न काटा जा सकता है न जलाया जा सकता है न सुखाया जा सकता है ये
देखो, आपको जिंदगी में कामयाब होना है तो पहले आपको पता चलना चाहिए कि आपका जॉब परमानेंट है, टेम्पररी नहीं है। दूसरा, आपके पीछे समबडी इज बैकिंग यू एंड ही इज पावरफुल पर्सन एंड यू हैव नथिंग टू फियर। अगर ये दो चीजें आपके पास है देन यू विल वर्क विथ फुल एनर्जी, फिर आप काम करोगे बहुत शक्ति के साथ। और ये संदेश गीता आपको दे रहा है कि आप आत्मा हो और आप एटर्नल हो और आपके पीछे भगवान कहता है मैं खड़ा हूं क्योंकि आप मेरी संतान हो, मैं आपका पिता हूं, मैंने आपका साथ कभी नहीं छोड़ा। भगवान हमारा साथ कभी नहीं छोड़ते, हमारे हृदय में परमात्मा के रूप में साथ आए, हमारा रिश्तेदार साथ नहीं जाता है। एक ये स्टोरी बताते हैं इस बात को, अभी तो ड्रामा करके समझाते हैं। एक राजा की चार रानियां थी, एक का नाम काया था, एक का नाम कंचन, एक का नाम कामनी, एक का नाम करुणा। राजा पहली रानी को जहां जाए साथ ले जाए, जो खाए खिलाए, जो चाहे वो दिलाए, और दूसरी रानी कंचन को देखे तब बाहर जाए, उसको दिल में बसाए, उसको देखने के बगैर सोए नहीं, उसी को सब कुछ जीवन में समझे कि यही मेरा सब कुछ है। और कामनी के साथ भी एक्सकर्शन पे जाए, पार्टी पे जाए, करुणा से कभी बात भी नहीं की, करुणा से मिला भी नहीं, बोला भी नहीं। राजा बीमार होके पलंग पे पड़ गया, डेथ बेड पे पड़ा, चारों रानियां बैठी हैं, इसको मृत्यु दिखाई दी बुलाने, ये मुझे ले जा रहे हैं, काया तुम मेरे साथ चलो। काया कहती महाराज मैं आपके साथ नहीं जा सकती, तो सारी जब जिंदगी मैंने तो आपका देखभाल किया, आपको साथ ले चला, आप क्यों नहीं चलती, बोल नहीं जा सकते। अरे कंचन तुम तो चलो। बोला महाराज आपके जाते मेरा पति दूसरा बन जाएगा, नहीं जा सकते। अरे दुखा हो गया, दिल में बसाया और अब साथ नहीं जाएगी। कामनी तुम तो चलो। महाराज मरने के बाद शमशान तक तो आपके साथ जा सकते हैं, वहां से आगे नहीं जाएंगे। महाराज कहता है मैं तो दुनिया में बड़ा धोखा खाया, जिसको साथ रखा, जिसको देखा, जिसको दिल में जगा दी और जिसके साथ खाया पिया, उसमें से कोई साथ नहीं जाता। तब करुणा सामने आके कहती है महाराज मुझसे भी तो ये प्रश्न पूछो। बोला कैसे पूछो, कौन से मुंह से पूछो, मैं तो कभी आपके साथ उठा नहीं, बैठा नहीं। बोला महाराज कोई बात नहीं, मैं आपके साथ आखिर तक चलूंगी। तब राजा रोते हुए दुनिया को कहते हैं आप सब वो राजा हो, ये काया आपकी पहली पत्नी है, शरीर जिसको खिलाते पिलाते घुमाते जो चाहे वो दिलाते हो, पर ये आपके साथ जाने वाली नहीं है, यही रह जाएगी। ये कंचन धन दौलत है, जिसको देखते हो खुश होते हो, उसको दिल में बसा के बैठे हो, हमारे जाते इसका मालिक कोई और हो जाएगा, इसका पति बदल जाएगा। ये कामनी हमारे दोस्त मित्र हैं, जिनके साथ घूमते फिरते हैं, शमशान तक जाएंगे, वहां भी ज्यादा इंतजार नहीं करेंगे, घड़ी देखेंगे चलो काम है। साथ कौन जाएगा, परमात्मा एक है जो कभी हमारा साथ नहीं छोड़ता। तो ये हमारी बैकिंग है, ये गीता का संदेश है कि आप यू आर सोल, यू आर एटर्नल। अब जब आपको पता है कि मैं सदा हूं तो मेरा काम आधा रह गया तो क्या हुआ, मैं खत्म होने वाला नहीं हूं। ये कपड़े फट गए, उतार दिए, नया जोड़ा पहन लेंगे, काम तो आगे करेंगे। मैं आपसे पूछूं कि अभी तक आपकी उम्र में 25 साल 30 साल में आपने कितने कपड़े बदले हैं, किसी को मालूम है, कोई गिन सकता है? आपने हमने कितने कपड़े बदले हैं ये भी हम गिन नहीं सकते। तो हमने कितने शरीर बदले हैं, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय, गीता का श्लोक है कि जैसे पुराने कपड़े बदल के नया कपड़ा आदमी पहनता है, ऐसे आत्मा पुराना शरीर छोड़ के नया शरीर होता है। तो आपके परमनंसी का आपको पता लग जाए और आपको ये पता लग जाए कि हमारे पीछे बैकिंग इतनी पावरफुल है कि हम किसके बेटे हैं, भगवान इतना दिल खोल के गीता में कहते हैं अहम बीज प्रदा पिता, मैं आपका पिता हूं,
पिता हम अस्य जगतो माता धाता पिता मह। मैं आपका माता भी हूं, मैं आपका पिता भी हूं। अरे भगवान माता पिता है तो हमारे समस्याएं क्यों रहेगी, हमारे लिए मुश्किल क्यों रहेगी, नहीं रहेगी। अब यह है कि वो रिलेशन हमारा जो भगवान से है वो भूल गया है, इसलिए हमारे लिए समस्याएं। समस्याएं तब तक हमारी दुनिया में जब तक हमारा संबंध भगवान से जुड़ा नहीं। हमारा और भगवान का नित्य संबंध है और दुनिया में हम उसको भूल जाए, और वो संबंध भी प्रेम का है, प्यार का है। असल में धर्म भी एक है दुनिया में, प्यार प्रेम ही परम धर्म है। प्रेम ही परम धर्म है। अब बताइए कोई दुनिया में ऐसा जीव है जो प्रेम नहीं करता? इंसान को छोड़ो, छोटा कुत्ते के बच्चे को देखो, माँ की जाके गोद में बैठता है, माँ उसको चाटती है, शेरनी भी अपने बच्चे को दूध पिलाती है। तो प्रेम तो एक नेचुरल है ना। सोल का धर्म ही प्रेम है, आत्मा का धर्म ही सेवा और प्रेम है। तो सेवा और प्रेम आप छोड़ नहीं सकते, ये सनातन धर्म है। अब हम सब सेवा कर रहे हैं, हम सब प्रेम कर रहे हैं दुनिया में, लेकिन किससे? जो टेम्पररी है। हम परमानेंट हैं आत्मा के नाते, हमारा धर्म परमानेंट है, सनातन है, आत्मा के नाते सेवा करना और प्रेम करना। परंतु हम प्रेम कर रहे हैं दुनिया से जो टेम्पररी है, तो वो आज नहीं तो बदल जाएगी, कल चेंज हो जाएगी, तो हम फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। दुनिया में असल में प्रेम हम सबके अंदर भगवान ने भर के भेजा है। दुनिया में कोई दिल प्रेम से खाली नहीं। कृष्ण प्रेम नित्य सिद्ध साध्य कभू नाही। सबकी दिल में भगवान ने प्रेम तैयार करके भेजा है, भरा पड़ा है। हमने उस प्रेम को बिगाड़ दिया, उसको हमने परवर्टेड करके विकारित कर दिया है, और वो काम में परिवर्तित हो गया। दुनिया में जो भगवान ने प्रेम हमारी दिल में डाल के भेजा था, उसको हमने क्या कर दिया है, काम में विकृत कर दिया है, ट्रांसफॉर्म हो गया है, काम हो गया है। काम का मतलब क्या है? काम और प्रेम में फर्क क्या है? What is the difference between the lust and love? लस्ट और लव में डिफरेंस क्या है? लस्ट का मतलब मुझे दूसरे के से क्या सुख मिलेगा, व्हाट हैप्पीनेस आई गेट फ्रॉम सो एंड सो। और लव क्या है? हाउ कैन आई सर्व एंड प्लीज हिम। जैसे माँ बच्चे से प्यार करती है, वो बच्चे को सुखी देखना चाहते हैं, चाहे सारी रात जागना पड़े, चाहे भूखा रहना पड़े, बच्चे के सुख को वो अपना सुख मानती है। ये है लव। दुनिया में लव का छोटा सा नमूना माँ है, जो सच्चा प्यार ऐसा करती है बच्चे के लिए कुछ भी करने को तैयार। बाकी दुनिया में सब काम है, काम जो है वो लोहा है और प्रेम सोना है, इतना बड़ा दोनों में अंतर है। भगवान ने हमारे अंदर प्रेम भर के भेजा था, हमने उसको बिगाड़ के काम कर दिया। और गीता लिखती है, कामेश क्रोधेश रजोगुण समुद्भवा महाश्नो महापापमा। दुनिया में जितना भी पाप दुनिया में लोग करते हैं वो सिर्फ काम की वजह से करते हैं। ये काम पूरा नहीं होता है तो क्रोध में परिवर्तित हो जाता है। और ये कहाँ से उत्पन्न होता है? रजोगुण से। रजोगुण किसको कहते हैं? लोभ। दुनिया सारी रजोगुण में फंसी हुई है। रजोगुण का मतलब इसको धक्का दे के आगे जाना है, बस ये मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए, ये रजोगुण है। और दुनिया रजोगुण में फंसी हुई है। और जो रजोगुण से और नीचे गिरे हैं वो तमोगुण में आलसी है, नशा करते हैं, पड़े रहते हैं, काम नहीं करते, प्रमादी हैं, आलसी है, दे आर प्रमत्त, सोए रहते हैं। लेकिन ये दोनों जो नीचे के गुण है, एक हमारे डॉक्टर ने PhD की अमेरिका में, और वो PhD का उसका टॉपिक था कि चैंटिंग हरे कृष्णा हमारे
पर्सनालिटी में एलिवेशन लाता है, चेंज लाता है टुवर्ड्स गुड। तो उसने क्या किया, दो ग्रुप बनाए। एक ग्रुप को कहा आधा घंटा कोको कोला जपो, एक ग्रुप का आधा घंटा हरे कृष्ण जपो। उसने क्या किया, जो जपने वाले थे उनके हैबिट्स और उनका जो नेचर था उसको मार्क किया कि ये मोड ऑफ गुडनेस का नेचर है, ये बैड मोड ऑफ पैशन है, ये मोड ऑफ इग्नोरेंस है, सतोगुण रजोगुण तमोगुण। उसने ये क्राइटेरिया बनाया पर्सनालिटी का। और एक दो तीन महीना जप करने के बाद उसने देखा कोको कोला वाला जैसे पहले थे वैसे ही है, जो तमोगुण में था तमोगुण में रह गया, रजोगुण वाला रजोगुण में रह गया। और उसने देखा जो हरे कृष्ण जप रहे थे वो अगर कोई नीचे स्तर पे तमोगुण में थे तो रजो तक आ गए, जो रजो में थे वो सतो तक आए थे, जो सतो में थे वो थोड़े और साधु बन गए। तो उसने स्टैटिकल डेटा जो वायबल है वो निकाला कि बाय चैंटिंग होली नेम डेफिनेटली देर इज ए पॉजिटिव चेंज इन दी पर्सनालिटी। और उसकी ये पूरी थीसिस है पीएचडी की इस चीज के ऊपर कि आदमी का पर्सनालिटी कैसे चेंज होती है फ्रॉम ए लोअर लेवल टू द हायर लेवल बाय सिंपली चेंजिंग होली नेम। सो रजोगुण जो बहुत प्रबल है जिसमें अटैचमेंट बहुत होती है और लोभ बहुत होता है, रजो रागात्मक तृष्णा संग बंधनात् लोभ, ये रजोगुण है। और इसी की वजह से हम 2017 में हमारा रीयूनियन हमारे क्लास फेलो का हुआ, 50 ऑलमोस्ट आप समझें कि 76 की हमारी बैच थी MBBS की, और हम मिले 2017 में, कितना हो गया, ऑलमोस्ट 50 years। एक तो हम शक्ल एक दूसरे की पहचान नहीं पाए, जब मिले तो 18 से 22 साल 25 तक साथ गए थे और 50 साल के बाद सब 65 के बाद मिले। तो उस वक्त हमारे मिलने में इतना एक दूसरे के साथ मिलने में स्नेह था प्रेम था। तो मैं एनालिसिस किया कि पहले जब हम प्रोफेशन में थे तो एक दूसरे के कॉम्पिटिशन थी कि भाई ये हम साथ पढ़े ये मुझसे आगे क्यों गया। अब सब रिटायर हो गए हैं, चाहे कोई प्रिंसिपल रिटायर हो या प्रोफेसर रिटायर हो, रिटायरमेंट के बाद तो सबके अंदर कोई कॉम्पिटिशन है ही नहीं, अब कोई स्पर्धा नहीं है, कॉम्पिटिशन नहीं है, अभी ईर्ष्या नहीं है, एनवियसनेस नहीं है, इसलिए बहुत बड़ा प्रेम है। तो इसका मतलब है कि जब हमारी कॉम्पिटिशन रहती है तो हम रजोगुण में रहते हैं, और जब कॉम्पिटिशन नहीं रह रही है तो हम बड़े पीसफुल हैं, बहुत पीसफुल हो जाते हैं। तो पीसफुल होने के लिए सतोगुण में आना जरूरी है, सतो संजायते ज्ञानम, और तब आपको जानकारी होगी, तब ज्ञान होगा सतोगुण में, तो होल प्रोसेस ऑफ कृष्ण कॉन्शियसनेस आदमी को सतोगुण में कैसे लाया जाए, लोअर मोड से ऊपर कैसे आया जाए। ये एक मैसेज है बेसिकली ह्यूमैनिटी के लिए, अगर लोग सतोगुण में आ जाए तो बहुत पीस होगा, बहुत शांति होगी, समस्याएं बहुत कम हो जाएंगी। रजोगुण होगा कॉम्पिटिशन होगी तो समस्याएं ज्यादा होंगी, लेकिन ये गुणों का पता भी नहीं है। हमको दुख से कहना पड़ता है, गांधी जी दुख से कहते थे कि मुसलमान बचपन में अपने बच्चे को कुरान पढ़ाता है, ईसाई अपने बच्चे को बाइबल पढ़ाता है, पर दुख की बात है कि सनातन धर्म में अपने बच्चों को बचपन से गीता नहीं पढ़ाई जाती। ये देश के एक स्पिरिचुअल और पॉलिटिकल लीडर महात्मा गांधी को बहुत इस बात का रिग्रेट था, उसके आश्रम में रोज गीता का पाठ होता था 12वें अध्याय। सो माय पॉइंट इज, आपको शरीर के मेंटेनेंस के लिए जो आप एजुकेशन यहाँ ले रहे हो वो आवश्यक है, अनिवार्य है, और उसको अच्छी तरह से प्राप्त करो और अच्छी तरह से पढ़ाओ और पढ़ो। पर आपका जो दूसरा पार्ट सोल है,
उसको बैलेंस करने के लिए आपके पास स्पिरिचुअल एजुकेशन की आवश्यकता है. यू नीड स्पिरिचुअल एजुकेशन दैट विल ओनली गिव यू सेटिस्फेक्शन, पीस ऑफ माइंड, कंटेनमेंट एंड एनलाइटमेंट. ये आपकी ये एजुकेशन नहीं देगी. ये शरीर की एजुकेशन है और शरीर बूढ़ा होगा तब ये एजुकेशन तो आपके काम नहीं आएगी, छोड़नी पड़ेगी. ये एजुकेशन ऐसी है, आपने जो फर्स्ट स्टैंडर्ड पास किया, सेकंड में गए तो फर्स्ट की किताब किसी काम के नहीं है, आपने छोड़ दिया उन किताबों को, दूसरी किताब साल में वो किताब आप नहीं यूज करते हैं. लेकिन ये स्पिरिचुअल एजुकेशन का एक ही किताब है जो सादा रोज आपको नया रंग दिखाएगा और नई उसके अंदर मैसेज मिलेगा. इट इज एवर फ्रेश एंड एवर न्यू, उसको बदलने की जरूरत नहीं. सो मटीरियल प्रॉब्लम्स आर इन्यूमरेबल और उनका सॉल्यूशन कितना भी निकालो नहीं होंगे. जैसे आप किसी ने कहा एक प्रॉब्लम डेथ है, उसका सॉल्यूशन कोई नहीं है. दूसरा प्रॉब्लम है बीमार होना, सिक डिजीज, इसका कोई सॉल्यूशन है? रोज नया अस्पताल बनता है काय के लिए. अगर अस्पताल बनने से आदमी ठीक हो जाते हैं, हम जब पढ़ रहे थे मेडिकल कर लिया था MBBS में, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था, तो मैंने एक अंग्रेज को देखा गीता के ऊपर प्रवचन करता हूं. मुझे अंदर से थोड़ा सा गिलानी हुई, ये गीता हमारे पूर्वजों की घर में रोज पाठ करने का शास्त्र था, ये मेरे को पढ़ना चाहिए था बचपन से, मैंने क्यों नहीं पढ़ा? आज ये एक विदेशी मुझे गीता का उपदेश दे रहा है और मैं सुन रहा हूँ, ये मुझे आना चाहिए था ना. मैं डॉक्टर तो हो गया लेकिन लोग बीमार होना बंद थोड़ी करेंगे. लोग बीमार नहीं होना बंद करेंगे, बीमार होते रहेंगे. परंतु अगर मैंने ये काम नहीं किया तो मैं जो मुझे प्रिविलेज मिला था एक ब्राह्मण के घर में जन्म लेने का कि मुझे ये शास्त्र पढ़ने चाहिए थे. मैं मेडिकल ग्रेजुएट भी हूँ, पोस्ट ग्रेजुएट भी कर लिया, मैं अपने समय का बेस्ट ग्रेजुएट था. लेकिन मैंने देखा भाई डॉक्टर तो सब बन जाएंगे लेकिन दुनिया थोड़ी शांति प्राप्त करेगी. इसलिए WHO ने थोड़े दिनों के बाद एक डेफिनेशन चेंज की हेल्थ की. पहले WHO की हेल्थ की डेफिनेशन थी फिजिकल मेंटल वेलबींग ऑफ ए ह्यूमन बींग. लेकिन आज से कोई 20 साल पहले WHO ने डेफिनेशन चेंज की, नॉट ओनली फिजिकल मेंटल इंटेलेक्चुअल बट ऑल्सो स्पिरिचुअल वेलबींग ऑफ एन इंडिविजुअल. जब स्पिरिचुअल एड किया WHO ने तो मैंने कहा ये कौन पढ़ाएगा, ये भी तो एक डॉक्टर का काम है स्पिरिचुअल एजुकेशन पढ़ाना. तो ठीक है मैं इसमें चला जाता हूँ, बाकी लोगों को शरीर का इलाज करने दो, मुझे आत्मा की शिक्षा देने वाला एजुकेशन. में मेरा डिपार्टमेंट मैंने चेंज कर लिया, आप समझ लो. पहले मैं शरीर की सर्जरी कर रहा था, अब मैंने कहा कि साइंस ऑफ सोल एंड साइंस ऑफ लव ऑफ गॉड पढ़ाऊंगा. वो मेरे कलीग्स का जो हमारा गेट टुगेदर होने वाला था रीयूनियन, तो उसमें सबने लिखा कि आपने क्या किया जीवन में, आपकी क्या भी पोस्ट है. तो किसी ने लिखा प्रोफेसर हूँ, किसी ने लिखा मैं जनरल प्रैक्टिशनर हूँ, किसी ने लिखा मैं वाइस चांसलर हूँ. मैंने लिखा आई एम लर्निंग एंड टीचिंग द साइंस ऑफ सोल एंड साइंस ऑफ लव ऑफ गॉड. तो उन्होंने जो सोवेदियन छापा था वो सब मुझे पढ़ रहे हैं, ये क्या है? मैंने बोला ये वो चीज़ है जो किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाई जाती. दुनिया का कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं है जिसमें साइंस ऑफ सोल पढ़ाई जाए. हाँ बिट्स पिलानी के कोलाब्रेशन से हमने एक कोर्स शुरू किया था MSc एंड PhD इन साइंस ऑफ सोल, एक नया पैरामीटर शुरू किया था बिट्स पिलानी के साथ. ये एक कुछ लोगों ने इसको करने का प्रयास कर रहे हैं हमारे पास कि साइंस ऑफ सोल कहीं नहीं पढ़ाई जाती और हमारा एग्जिस्टेंस सोल है. सिंपल, ये इतना सिंपल है
कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डेड बॉडी एंड अ लिविंग बॉडी। भाई लिविंग और डेड बॉडी में डिफरेंस क्या है? अरे बॉडी तो वही है जैसी पहले थी, हमारे आंखों के सामने पड़ी है, उसको हम कहते हैं ये चला गया। वो चला कौन गया? वो तो बॉडी उधर ही पड़ी होती है, चला कौन गया? ये उस वक्त पता लगता है जब वो आदमी चला जाता है, तब वो चला गया तो वो आत्मा चला गया, लेकिन पता कब लगता है? जब वो नहीं रहता। तो उससे पहले क्यों नहीं सीखा जाए? जैसे वो हमारे कहते हैं जब अर्थी को उठा के जाते हैं तो बाकी सब लोग है ना जब पीछे कहते राम नाम संग कहते जाते हैं, लेकिन बेचारा एक नहीं कह सकता है जो ऊपर सोया होता है। उसके कहने के दिन था तब कहा नहीं, अब दूसरे कह रहे हैं कि तुमको कहना चाहिए था। सो साइंस ऑफ सोल कहीं किसी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाई जा रही। ये अच्छा है कि आपकी यूनिवर्सिटी में ये एक क्लास साइंस ऑफ सोल का यहाँ रखा है, और इसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन है साइंस ऑफ लव ऑफ गॉड, वो है पोस्ट ग्रेजुएशन स्पिरिचुअल। तो भगवद गीता साइंस ऑफ सोल, असल में मेरे ख्याल में कुछ जो ऑर्गेनाइजर यहाँ आपके हैं उनकी हार्दिक इच्छा है कि क्योंकि वृंदावन में ये यूनिवर्सिटी है, ये ब्रजवासियों की यूनिवर्सिटी है, ये ब्रजवासियों ने बनाई है, और हमारा तो यहाँ महात्माओं के वहाँ किसी समय मुझे याद है मैं सेठ जी से बात किया था कि बाकी सब दुनिया में हो जाएगा लेकिन बच्चों को साइंस ऑफ सोल को पढ़ाया जाएगा, उसको कुछ सिखाया जाएगा। सो आपके यहाँ कंप्लीट एजुकेशन के कंप्लीट जो कहें कंप्लीट पैकेज के लिए बिट्स पिलानी में हमारे एक कैरिकुलम साइड में रखा हुआ है गीता का, वो उनका ऑप्शनल सब्जेक्ट है और पढ़ते हैं, और उसके ऊपर बिट्स में पढ़ाते थे हमारे यहाँ से एक इंजीनियर से जाते थे, जैसे हमारे ये प्रोफेसर साहब ये इंजीनियर हैं, तो ये दूसरा हमारे साथ है ये इंजीनियर है, ये सब पढ़े लिखे बच्चे हैं। तो ये वो एस्पेक्ट पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं जो हमारे अंदर जो कुछ कमी है, सम शॉर्ट कमी से है जीवन में, जो हमको सेटिस्फाई नहीं होने देती है, संतुष्ट नहीं होने देती है, जो हमारे को पीसफुल नहीं होने देती है, वो सिर्फ छोटी चीज़ ऐड करनी है हमारे ज़िंदगी में। सो आपके पास समय भी है और आपको ये साइंस ऑफ सोल का नॉलेज आपके अपने प्रोफेशन में ज़्यादा प्रोडक्टिव करेगा, ज़्यादा प्रोडक्टिव करेगा। जैसे अर्जुन को गीता सुनाने से जो वो हिम्मत हार के बैठा था, वो बहुत बहादुर होके वीर होके अपने कर्तव्य को पूरा करके धर्म निभा सका। ऐसे गीता हमको निकम्मा नहीं बनाती है, हमको सक्रिय और मोर प्रोडक्टिव बनाती है। ये मैसेज देकर के आप एटर्नल हो और आपकी बैकिंग जो है वो भगवान कर रहे हैं और आप अकेले नहीं हो। और ये अगर यहाँ नहीं पढ़ेंगे जीएलए में तो फिर कहाँ पढ़ेंगे? वृंदावन में नहीं पढ़ेंगे भगवान श्री कृष्ण का संदेश तो फिर और कहाँ पढ़ेंगे? और यहाँ से ये संदेश को लेकर इसी भारत का इसी वृंदावन का महात्मा जब अमेरिका में जाके संदेश को दिया तो उन लोगों ने मटेरियल हाइट को देखा था, मटेरियल वो क्लाइमेक्स थे लेकिन पीस नहीं था, सेटिस्फेक्शन नहीं थी और हैप्पी हो गए थे। घर छोड़ा, पढ़ाई छोड़ी, नशे में सहारा लिया, और उस वक्त महाराज ने उनको कुछ नहीं किया, सिर्फ दो ही काम किए, एक भगवान का नाम जपने का अभ्यास कराया और एक भगवान का प्रसाद खिलाया, और वो हैप्पी हैप्पी हो गए क्योंकि वो हैप्पीनेस को ढूंढ रहे थे। तो वहाँ बेसिकली हम इंडियन ने ब्रिटिश 200 साल के रूल में हमारी जो कहा जाए कि मेंटेलिटी जो है वो इतनी स्लेव मेंटेलिटी हो गई, एवरीथिंग मेड इन यूएसए यूके जापान जर्मनी इज बेटर, ये हमारे दिमाग में अभी भी है। मेकाले ने ब्रिटिश
शासन के समय लॉर्ड मैकाले ने देखा कि भारत के अंदर 18 सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे, गुरुकुल थी कोई 7000 से ज़्यादा, और कोई अनपढ़ आदमी नहीं था और किसी से कोई पैसा नहीं लिया जाता था। मैकाले ने कहा ये सिस्टम एजुकेशन का यहाँ रहा तो हम इनके ऊपर शासन नहीं कर सकते, राज नहीं कर सकते। उसने पहला काम किया भारत की एजुकेशन के सिस्टम को कंप्लीटली वाइप आउट कर दिया, वाइप आउट कर दिया, और फिर कहा कि खेत में से जैसे घास निकाल के फिर नया बीज डाला जाता है, ऐसे भारत से हमने भारतीय एजुकेशन को जड़ से निकाल दिया है। अब हम कॉन्वेंट एजुकेशन देने जा रहे हैं, उसने अपने बाप को लिखा था कि अब ये पढ़े लिखे देखने में भले भारतीय हों लेकिन ये अंग्रेज होंगे और ये हमारे हमेशा हमारे नौकर रहेंगे, क्लार्क जॉब करेंगे। उन्होंने पढ़ाया हमको क्योंकि नौकरी, अब हमारी कंसेप्ट में है कि नौकरी करनी है। और ये पुरानी कहावत आपने सुनी है हमारे बड़ों की, उत्तम खेती बढ़ता व्यापार नीच नौकरी भीख मांगना बेकार, पढ़ाया सुना था पढ़ा। ये कहावत थी हमको बच्चे हम जब पढ़ते थे स्कूल में तब हमको ये कहा जाता था, उत्तम खेती बढ़ता व्यापार नीच नौकरी, और अंग्रेज ने हमको कहा नौकरी सबसे ऊपर है। तो कंसेप्ट चेंज कर दी हमारी, बाहर की चीज अच्छी लगने लगी हमको, अपनी चीज बेकार लगने लगी। तो हमारे बड़े बुद्धिमान महात्माओं ने सोचा कि साधु भी इंपोर्टेड लाके देखते हैं, हो सकता है उनको एक्सेप्ट कर ले। तो ये बहुत बड़ा प्रयोग किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, और ये एक्सपेरिमेंट इतना सफल हुआ कि जब वहां से साधु आए तो भारतवासियों को मेरी तरह लगा अरे ये तो हमारे बाप का धर्म है, ये तो हमारे दादा बाबा करते थे, हमने क्यों छोड़ दिया। तो ये एक रिवाइवल हुआ है स्पिरिचुअलिटी का इंडिया में। आप आज से 200 साल पुराने भी फोटो देखेंगे ब्रिटिश वक्त में तो हमारे राजा महाराजों को पगड़ी बांधी हुई थी, धोती पहन के घूमते थे, आप देख लीजिए। लेकिन उसके बाद अंग्रेज ने धोती पता नहीं कहाँ चली गई, हमारे नाम निशान नहीं रहा उसका। हमारी संस्कृति में जो पुलिस वाला जब पुलिस की ड्रेस में होता है ना तो उसको उसके अंदर ताकत होती है, वकील काले कोर्ट में होता है तो समझता है मैं कोर्ट में मैं जो कहूँगा वो मानेगा कोई, डॉक्टर व्हाइट कोर्ट में होता है तो हम पेट काटने के लिए उसको इजाज़त दे देते हैं। ऐसे स्पिरिचुअल ड्रेस ये हिंदू की ड्रेस नहीं है, ये बहुत बड़े त्याग की ड्रेस है। इस धोती में कोई जेब नहीं होता और साड़ी में कोई जेब नहीं होता, और ये हमारी आध्यात्मिक ड्रेस है, ये स्पिरिचुअल ड्रेस है जो दुनिया से हमें ये सिखाती है तुम्हारे साथ कुछ नहीं जाएगा, न धोती में जेब होती है न साड़ी में जेब होती है। और ये सब हमारे बड़े महात्मा देवता यही पहनते थे कि दुनिया से कुछ लेके नहीं जाना है तो फिर दुनिया में भला करके जाओ तो भलाई तो तुम्हारे साथ जाएगी, दुनिया नहीं जाएगी लेकिन भलाई तो पीछे जाएगी कि नहीं जाएगी। तो ये बहुत बड़ा एक हमारे को हमारी ड्रेस का कोड ही हमारे को बहुत बड़ा जो है मैसेज देता था, वो खत्म हो गया। सो कैसे भी हमारी आपको रिक्वेस्ट ये है कि आप सौभाग्यवश वृंदावन में आ गए हैं पढ़ने के लिए या पढ़ाने के लिए, तो यहाँ बेनिफिट जो रियल बेनिफिट है वो ले लो। आप साइंस ऑफ सोल को स्टडी कर लो थोड़ा सा, हार्डली 15 मिनट रोज का भी अगर आप दे सके, 15 से 25 मिनट भी रोज का आप निकाल सके, और आपने थोड़ा सा प्रयास किया अपने आप को समझने का, अपना स्वाध्याय करने का, स्वाध्याय एक वर्ड है उसका मतलब स्टडी करना, स्टडी करना एक दूसरी माना पे है अपना अध्ययन करना, टू स्टडी वन सेल्फ। सो अगर आप 15-20 मिनट भी रोज का अगर स्पिरिचुअल एस्पेक्ट ऑफ योर लाइफ को देना शुरू करेंगे तो आप जिंदगी में सेटिस्फाइड हो जाएंगे, नहीं तो कभी सेटिस्फाई नहीं होंगे, दूसरे को देखेंगे आपसे बड़ा तो समझते मैं रह गया, तो आपको एक सेटिस्फेक्शन मिलेगी, कंटेंटमेंट मिलेगी, पीस मिलेगा, आप समझेंगे कि आई एम ऑन राइट पाथ, अब मेरे को और कुछ ज़्यादा भटकने की जरूरत नहीं है,
कितना टाइम है बताइए जिंदगी में। एक आदमी अगर 100 साल जिए तो 5 साल तो बचपन के चले गए, 30 साल तो सोने में चले गए, बुढ़ापे पे 10 साल किसी काम के नहीं है, और आजकल तो लाइनों में खड़े होने में 4 साल इंसान के जा रहे हैं, लाइन में खड़े होने में, टिकट लो तो लाइन में खड़े हो, ये करो तो लाइन में, बिल जमा करो तो लाइन में। और अब दुख से कहना पड़ता है कि नहीं तो भी आजकल के पढ़े लिखे लोगों का नहीं तो भी 5 से 8 साल मोबाइल को खेलने में लग जाए। एक पंडित जी के पास कोई दंपति गया कि हमारे घर में झगड़ा खत्म हो, महाराज कोई व्रत बताओ। बोला अब सब व्रत छोड़ो, शनिवार को व्हाट्सएप का व्रत रखना और आतवार को फेसबुक का रखना, तुम्हारे घर में शांति रहे। ये व्रत, अब ये व्रत बदल गए हैं सारे। तो इसमें हमारा समय कितना जाता है आप देखिए, कितनी कीमती जिंदगी है। हीरे जैसा मानव जन्म कोरी बदले जाए रे, थर्ड क्लास काम में जा रहे हैं, कोई जरूरत नहीं है उसकी। कितना वैल्यूएबल टाइम है, एक श्वास को खरीदने के लिए आप अरब रुपया दो तो एक श्वास नहीं मिलेगा। ये सिकंदर ने कहा था अपने सेनापति को कि मैं विश्व विजेता हूं, आधी दुनिया तुमको देता हूं, मेरे को एक महीना जिंदगी का दो, मैं वापस यूनान जाना चाहता हूं, मेरी माँ से मिलना। बोले महाराज एक साल नहीं, एक महीना नहीं मिलेगा। बोला एक दिन दो चिट्ठी लिखो, सारी दुनिया ले लो। बोला नहीं हो सकता। तब सिकंदर ने कहा सुनो दुनिया वालों, जिंदगी भर मैंने मेहनत करके दुनिया को कमाया, आज दुनिया को दाव पे लगा रहा हूं, एक घंटा नहीं मिल रहा। तो ये जो टाइम आपका समय है, ये 24 घंटे दुनिया के लिए है, किसी के लिए 25 नहीं है, किसी के लिए 23 नहीं, इसमें 8 घंटे आपके लिए है। शरीर को आराम दो, सो, खाओ, स्नान करो, कपड़े बदलो, 8 घंटे, 8 घंटे आपके लिए है काम करने के लिए, जिससे आपका शरीर चले, चाहे नौकरी करो चाहे पढ़ाई करो, 8 घंटे आपको काम करना है। ये तो दो सभी 8 घंटे यूज करते हैं कि नहीं करते, बाकी 8 घंटे आपके अपने लिए हैं, वो कहाँ जाते हैं? जो ये आपका टाइम ले जा रहा है वो आपका दुश्मन है, वो आपका शत्रु है। सोने को आप कम नहीं कर सकते, काम करने को कम नहीं कर सकते, नौकरी करनी है तो 8 घंटे आना पड़ेगा, वो भी 6 घंटे आजकल है, फिर भी 1 घंटा लंच का है बीच में, 8 घंटे मैक्सिमम है, 8 घंटे सोने के, 8 घंटे काम करने के, बाकी 8 घंटे आपके, वो कहाँ जा रहे हैं? वो आपके हैं, उसमें से आपको प्रायोरिटी 4 है आज, ये समझ लो, यहां से हम कथा को पूरा करेंगे। 4 प्रायोरिटी है दुनिया में। पहला, हम जिंदा हैं तो दुनिया हमारे पास है, हमारे लिए है, हम जिंदा ही नहीं है तो दुनिया के किस काम की। दूसरा, हम स्वस्थ है तो हम भी खुश है, दुनिया भी खुश है। फिर कम से कम जिस समाज में हम रह रहे हैं, परिवार में रह रहे हैं, उनके साथ अच्छा व्यवहार है तो हम सुखी हैं। और चौथा, हमारे पास कुछ धन है जिससे हम सर्वाइव कर सके तो खुश है। ये 4 क्राइटेरिया है जिंदगी में, हमारा जिंदा होना, हमारा स्वस्थ होना, हमारा समाज में कोऑपरेशन से रहना, और हमारे पास कुछ धन होना। प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? जिंदा होना, हेल्दी होना, फिर जिसको कहा जाए मॉरल होना, और फिर कुछ पैसा होना। अब दुनिया ने क्या किया, इसको बिल्कुल अपसाइड डाउन कर दिया। पैसा होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, मॉरलिटी हो ना हो, घर में झगड़ा हो तो होने दीजिए, स्वस्थ जाए तो जाने दीजिए। तो ये एक जो फार्मूला है इसको हमने अपसाइड डाउन कर दिया। इसकी वजह से मैं जिंदा हूं, मेरी आत्मा है तब ना, तो इसका मतलब कुछ समय आत्मा के बारे में जानकारी को देना चाहिए। मैं स्वस्थ रहूं इसके लिए हमें कुछ शरीर को व्यायाम करना या चलना या इसके लिए टाइम निकालना चाहिए। वो हार्ट कभी कभी मैसेज देती है, मैं सदा चल रही हूं, अगर आप चलोगे तो मैं चलूंगी,
आपने चलना बंद कर दिया तो मैं चलना बंद कर दूंगी। तो हम चले हैं, चलते हैं क्या? रोज का चलना चाहिए ना, नेचुरल है। तो कुछ हेल्थ के लिए, कुछ अपने समाज में, परिवार में रिलेशन को बनाने। आजकल बच्चों से पूछो, पेरेंट प्रेजेंट देते हैं लेकिन उनका प्रेजेंस नहीं, टाइम नहीं दे पाते बच्चों को। पेरेंट टाइम नहीं देते हैं, हस्बैंड वाइफ को टाइम पूरा नहीं मिलता है। ये दुनिया के अंदर आज हम जब सब जगह जाते हैं और सुनते हैं, ये फैमिली को भी संगठित रखने के लिए टाइम देना जरूरी है। पैसा फोर्थ नंबर पे, उसको हमने प्रायोरिटी दे के पहले नंबर पे कर दिया है। आत्मा का चिंतन थोड़ा, शांति चली गई, शरीर को स्वस्थ रखने का विचार थोड़ा रोगी हो गए, परिवारों का छोटे संगठित हो गए, न्यूक्लियर परिवार हो गए हैं, हस्बैंड एंड वाइफ वो भी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन ऐसे दोनों काम कर रहे, घूम रहे, बच्चे बेचारे बीच में लटके हुए हैं, न इधर के न उधर के, बहुत बड़ी समस्या है। सिर्फ एक मिस्टेक की वजह से ये हुआ है। सो आपके अपने 8 घंटे कौन ले जाता है, जिसमें आपके ये 3 काम करने हैं। पैसा तो आपका उसमें आ जाएगा, 3 काम करने हैं आपको। साइंस सोल का देखना है, आपको स्वस्थ को देखना है, आपको अपना जो भी सर्किल है, फैमिली है या सोसाइटी है, उसको कोहेरेंट रखना है और कोऑपरेटिव रहना है, उसके लिए टाइम निकालो। सो हम आपके लिए अब समय रखते हैं, कोई प्रश्न जिज्ञासा है, एनी क्वेश्चन आर कमेंट। सो हमारी आपको रिक्वेस्ट है कि वृंदावन में आपको यहाँ पोस्टिंग हुई है या एजुकेशन के लिए आए हो, तो वृंदावन की ग्रेटेस्ट गिफ्ट कृष्ण को अपने साथ ले जाओ। और कृष्ण को ले जाने के लिए सबसे आसान तरीका है, उसकी शिक्षाओं को ले जाओ गीता के रूप में, और उसके नाम को ले जाओ भगवान के नाम के रूप में। तो आपका यहाँ आना, आपकी कई जन्मों की जो पुण्य है उसका पका हुआ फल है आपके लिए पड़ा है। आप लोग और अपने जीवन को सफल करो। थैंक यू वेरी मच। ये फैकल्टी से कभी तो स्टूडेंट रहे होंगे। फैकल्टी मेंबर्स आर ऑलवेज स्टूडेंट्स एंड स्टूडेंट्स आर ऑलवेज यंग। मैं बोला टीचर्स कभी बूढ़े नहीं होते, क्योंकि वो यंग लोगों के साथ रहते हैं, यंग रहते हैं। इसलिए टू बी टीचर, असल में पुराने जमाने में टू बी टीचर हाईएस्ट रिस्पेक्ट होता था। टीचर्स, ट्रीटर्स एंड प्रीचर्स आर नियर टू गॉड। ये तीनों भगवान को बहुत प्यारे हैं, पढ़ाने वाला, चिकित्सा करने वाला, क्योंकि इनके ऊपर लोग अपना जीवन देते हैं। अब आपको अच्छे खासे माँ बाप ने अपने बच्चे 4-4, 5-5 साल आपके हवाले कर दिए हैं, सुधारो तो आपकी मर्जी, बिगाड़ो तो आपकी मर्जी, लेकिन उन्होंने दे दिए हैं कि नहीं दे दिए। इसका मतलब आपको लोग अपनी ज़िंदगी, डॉक्टर को आप अपनी ज़िंदगी, पैसे भी देते हो, ज़िंदगी भी देते हो, अगर वो बेईमानी करेगा तो कितना बुरा होगा। इसलिए भगवान को वो बहुत प्यारा है। और प्रचार करने वाले, वो अगर सही रास्ता नहीं बताएंगे, लोगों को भटकाएंगे, तो इन तीनों के ऊपर समाज डिपेंडेंट है, या जुडिशरी कही जाए, जुडिशरी, हेल्थ, एजुकेशन, इसमें अगर मॉरलिटी है तो दुनिया सुधरी हुई मिलेगी। सो टू बी ऑलवेज टीचर इज ए ग्रेटेस्ट रिकॉग्निशन फ्रॉम गॉड। और जो जो एक बार एक पाकिस्तान की बात है, अब ब्रिटिश से कोई बहुत बड़ा वहाँ का मानो के कहा जाए कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट समथिंग या मिनिस्टर आया था, उसने स्कूल में जाके बच्चों से पूछा तुम क्या बनना चाहते हो। एक ने कहा इंजीनियर, एक ने कहा डॉक्टर, एक ने कहा ये, एक ने कहा वो, एक ने भी नहीं कहा टीचर। तो उसने बाद में कहा कि तुम्हारा मुल्क तरक्की नहीं करेगा, यूर कंट्री विल नेवर प्रॉस्पर। बोला क्यों? बोला एक भी टीचर बनने को तैयार नहीं है। अगर ये इंटेलिजेंट लड़के टीचर नहीं बनेंगे तो समाज को, तो पूरे नेशन को बिल्ड कौन करेगा? अगर बच्चों में टीचर बनने के लिए प्रेरणा नहीं है तो समाज सुधर नहीं सकता। हमने तो प्रोफेशन को छोड़ के टीचिंग में इसलिए आए कि टीचिंग जो है, एक तो आप हमेशा अपने सब्जेक्ट से जुड़े रहोगे,
और प्लस में यंग बच्चों के साथ रह के आपका स्पिरिट हमेशा यंग रहे। हमने आज तक ये नहीं सोचा कि हम 70 साल के हो गए, लेकिन हमने नहीं सोचा कि बच्चे बूढ़े हो गए। हमको समझ में नहीं आ रहा है कि पढ़ाने और बोलने में कथा, आप अगर टीचर हो तो यू रिमेन ऑलवेज यंग। तो टीचर कोई नहीं बनना चाहता, ये बड़े दुख की बात है। अभी आपको जोक बताता हूँ, अच्छा लगे ना लगे आपकी मर्जी। आपके यहाँ कॉलेज 12वीं तक जो फर्स्ट क्लास में आता है वो क्या करता है? डॉक्टर या इंजीनियर बनेगा ना। तो सेकंड क्लास में आता है वो क्या करता है? वो MBA करेगा। और जो फर्स्ट क्लास वाले हैं उनको मैनेज करेगा, क्योंकि मैनेजर तो वो बनेगा, उनको इधर से उधर वो भेजेगा। और जो थर्ड क्लास में आएगा वो क्या करेगा? वो पॉलिटिशियन बनेगा, वो आपकी नौकरी वो देगा। अब देखो कितना एजुकेशन का मजाक उड़ाया है, और जो फेल हुआ वो गुंडा बनेगा और वो इन तीनों को चलाएगा, और जो कभी स्कूल नहीं गया वो बाबा जी बनेगा, और ये चारों उसको पांव पड़ेंगे। ये एजुकेशन का मजाक उड़ाया है कि नहीं है? पहले फर्स्ट क्लास वाले को टीचर बनना चाहिए। अगर वो फर्स्ट क्लास टीचर होगा तो 100 और फर्स्ट क्लास बना लेगा। अब तो मजबूरी है, कोई नौकरी नहीं मिलती है भाई, कहीं मिल जाए। ये ठीक नहीं है, ये नेशन को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा नहीं है। अरे पहले जमाने में टीचर का आदर कितना होता था। गांव में टीचर को लोग दूर से सब पूरा शहर उसका आदर करता था। टीचर का बहुत बड़ा रेस्पेक्ट समाज में था। ये मॉडर्न सिस्टम ने बहुत डिस्टर्ब किया है उसको, इसको वापस ऊपर लाना है। इसीलिए आचार्य टीचर को गुरु कहते हैं, शब्द गुरु टीचर के लिए लगता है, आचार्य टीचर को कहते हैं। लेकिन उसको बदनाम करने के लिए वो बस के ड्राइवर को उस्ताद बोलते हैं। उस्ताद, उस्ताद का मतलब टीचर। तो उन्होंने ये कोई बैड एलिमेंट है जो रियल एजुकेशन को डिस्टॉर्ब करना चाह रहा है, इसलिए हमको वापस इसको रीस्टोर करना है। और थैंक यू। पांच मिनट कीर्तन करते हैं, उसके बाद प्रसाद, तो आपका भोजन प्रसाद कुछ मंदिर से आया है आपके लिए, और 5 मिनट कीर्तन करूँ। किसी का कोई प्रश्न, कोई जिज्ञासा है तो पूछ सकते हैं।